वाराणसी कप सिरप की अवैध तस्करी के मामले में कोतवाली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आदित्य जायसवाल को गिरफ्तार किया है। आदित्य इस मामले का मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल का मौसेरा भाई है। पुलिस ने उसे पूछताछ के लिए बुलाया था। जांच के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। पुलिस के अनुसार आरोपी ने बिना अस्तित्व वाली फॉर्म के नाम पर फर्जी कागजात तैयार कर कप सिरप की आपूर्ति दिखाई है। बैंक रिकॉर्ड की जाँच में सामने आया है कि आरोपी ने करीब 1 करोड़ रुपए की लेन देन की है। यह रकम इंडियन बैंक की शाखा में जमा कराई गई थी। आरोपी ने पूछताछ में कबूल किया है कि वह अपने रिश्तेदार के साथ मिलकर प्रतिबंधित कप सिरप कालाबाजारी करता था और फर्जी टेक्स्ट, इनवाइस व ई-वे बिल के इस्तेमाल किया जाता था। पुलिस ने आरोपी को अदालत में पेश किया, जहां उसे जेल भेज दिया गया। इस कप सिरप कांड में अब तक कुल 16 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस मामले की आगे जांच कर रही है। ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। मैं निहारिका द्विवेदी, आप देख रहे हैं गांडीव डिजिटल।